रहमान रहीम, वेलकम टू माई चैनल। क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। मैं सुबह सुबह ही नीचे आया हूँ तो देखा है तो माशाल्लाह सारे के सारे बच्चे जो हैं वो लगे हुए हैं और जो कैट है वो खाना शाना खाया ही और आते साथ ही अपने बच्चों के लिए जो है वो लेट गई है कि वो दूध पी लें। तो ये किटन है, ये आपस में बहुत ज़्यादा लड़ रहे हैं दूध के लिए और ये मैं पी लूँ। और आपको पता है कि सुबह सुबह का जो भूख लगी होती है वो सारों को लगी होती है। और मेरी कैट आप देखें कि किस तरह बेचारी लेटी हुई है और किस तरह ये बेचारी जो है ये अपने बच्चों के लिए दूध पिला रही है और बहुत ज़्यादा ही अग्रेसिव हो जाती है अगर कोई इसके बच्चों को हाथ लगाए। और आप देखें कि मैं अभी ये देखें, मैंने जैसे ही किया कि उसने मुझे कहा कि मत छेड़ो मुझे, मैं अपने बच्चों को दूध पिला रही हूँ। और अभी मैं फूड के लिए इसको बुलाऊंगा, ये छोड़ के आ जाएगी। ये भी बड़ी गंदी बच्ची है और अपने बच्चों को छोड़ देती है जब भी कोई फूड के लिए इसको बुलाए। और अभी आप देखें माशाल्लाह सारे के सारे बच्चे लगे हुए हैं। और ये वाइट वाली जो बहुत तेज़ है, ये पूरे घर में अब जो है फिरना इसने स्टार्ट कर दिया है। माशाल्लाह आप देखें कि जो बेबीज़ है जो वो सेहतमंद है, अभी को कुछ इनको खुराक के लिए नहीं लगाया क्योंकि ये सेहतमंद और सेहत तंदुरुस्त नज़र आ रहे हैं और पूरे डब्बे में घूम रहे हैं। ये वाइट वाली तो अब पिस्ती सी इसको पिस्ती कर रहे हैं, तो ये जनाब साहब जो है वो अपने डब्बे में से भी बाहर आके पूरे घर में घूमना शुरू कर देती है। और आपको भी पता है कि जो बिल्लियाँ हैं वो एक जगह टिकती तो है नहीं क्योंकि इनको आदत होती है फिरने की, सारी जगह फिरती हैं। ये मेरी जो कैट है वो इनके डिसिप्लिन का भी बड़ा ख्याल रखती है और जो है अगर ये कोई डब्बे से बाहर निकले तो उसको ऊपर से ज़रा थप्पड़ का वाला हाथ रखती है और उसको उठा के दोबारा अपने डब्बे में छोड़ देती है कि बच्चे यहीं रहो, कहीं और ना जाओ। और ये जो कैट है ना बहुत ज़्यादा अच्छी और सेहतमंद नज़र आ रही है आपको क्योंकि इसकी भी खुराक का सही ख्याल रखा जाता है और इनके बच्चों की भी, ताकि सारे के सारे सही रहें। अभी आप माशाल्लाह देखें कि इसकी पूंछ से बड़ा इसका बच्चा अब होने वाला हो गया है क्योंकि बस इनको खुराक जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी और सेहत तंदुरुस्त वाली दी जाती है। और मेरे बच्चे अभी तक जो हैं कैट के वो दूध पे ही हैं और इनको कोई और चीज़ खाने के लिए हमने पेशकश नहीं की क्योंकि अभी इन्होंने खाने स्टार्ट कर देनी है क्योंकि ये तकरीबन मंथ के करीब होने वाले हैं। तो लिहाजा अभी हम इनको अभी ऑफ़र नहीं कर रहे क्योंकि जब ये कोई दूसरी चीज़ खाना शुरू कर दें तो फिर ये कैट के जो हैं दूध छोड़ जाते हैं और कैट बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में रहती है। अभी आप देखें माशाल्लाह दूध पीने का स्टाइल इस बच्चे का कैसा है कि जैसे जैसे इसको प्रेस करता है वैसे वैसे दूध निकलता रहता है। और ये जो कैट है वो भी बेचारी अपने बच्चों के लिए लेटी रहती है और खाना खाती है फिर आ जाती है और वॉशरूम वगैरह करती है फिर आ जाती है। हर एक माँ की रिस्पॉन्सिबिलिटी ऐसे ही है अपने बच्चों के लिए कि वो अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा अग्रेसिव रहती है और बहुत ज़्यादा केयरिंग रहती है। मेरी कैट भी अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा केयरिंग है और बहुत ज़्यादा एग्रेसिव भी है। अगर कोई इसके बच्चों को कुछ भी हो रहा हो, ये खाना वगैरह भी छोड़कर वहाँ पहुँच जाती है जहाँ पर इसका बच्चा हो। कई दफ़ा तो हमने उठाया होता तो वो ये आके हमारे हाथ से लेके उसको रख देती है, चाटने लग पड़ती है, पता नहीं गंदा हो जाता है, इसको क्या लगता है। तो जो मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरी वीडियोज़ को। और मैं अपने चैनल पर ऐसी वीडियोज़ अपलोड करता रहता हूँ जो कि कैट्स, जानवरों और मुर्गियों के मतलब होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब आप देखेंगे माशाल्लाह उनको दूध शूध पिला लिया और अब उनकी सफाई का जो अमल है वो स्टार्ट हो गया। अब अकेले बच्चे को पकड़ेगी, उनको चाटेगी, साफ़ करेगी। और अब भी बच्चे भी खुद भी सीख रहे हैं माँ को साफ़ करना वगैरह कैसे। और वो देखे कि ब्राउनी जो है वो कैसे लेटा हुआ और ये ब्लैकी जो है अब टिकता नहीं है, बाहर आ जाता है। और ये देखें अब उनको साथ ज़रा खेल भी रही है, उनको सिखा रही है, उनको सफाई वगैरह कर रही है, उनसे प्यार कर रही है, उनको मारती भी है अगर वो शरारतें करते हैं तो अब उन्हें देख ही लिया कि वो वाइट वाली जो है उसने भी अपनी माँ को देख के वैसे वो कर रही है। मम्मी डैडी ये बच्चों की ट्रेनिंग वैसे करती है जैसे जैसे हम अपने बच्चों की करते हैं।